दोस्तों जैसे कि आप देख रहे हैं, इसे देसी अलार्म क्लॉक बोलते हैं। ये रूस्टर है और इन सबको ज्ञान रहता है, इन सबको पता है कि सूर्योदय कभी होने वाला है। उसके पहले जाके ये बांग देती है और हम सबको जगाती है। सो देखिए कुदरत का कितना हंसी नज़ारा। Friends, as you can see, there's a bright, colorful rooster. You can say there's a desi alarm clock. It wakes you up and it knows before the sunrise. It wakes you up. It knows the time clock.